जो मेन मेरा जो ये चैनल है, आपको पता ही होगा, इसका जो मेन मकसद है ये है अपने कल्चर को आगे बढ़ाना। जो हम अपने कल्चर में कुछ चीज़ें भूलते जा रहे हैं, मैं भी एक नई जनरेशन का हूँ। जो आप देख रहे हो, आप भी नई जनरेशन हो, क्या पता मेरी वीडियो को ऐसे बुज़ुर्ग देख रहे हो। तो मेरा जो मेन मकसद है, जो हमारे पुराने बुज़ुर्ग थे, जो हमें जो हमारे कल्चर, जो हमें हेरिटेज में हेरिटेज में दे के चले गए हैं या कुछ जीवित हैं, ताकि हम जो आगे आने वाली अपनी जनरेशन को अपने कल्चर के बारे में बताएं। मेन मकसद मेरा ये है दोस्तों, आजकल जो मैक्सिमम मैं देख रहा हूँ कि बारिश नहीं हो रही है। अब हम देव संस्कृति के लोग हैं, देव संस्कृति को मानते हैं। आपको पता है हिमाचल की पहचान क्या है? हिमाचल को देवभूमि के नाम से जाना जाता है। अगर हम गांव के लोग अगर अपने कल्चर को नहीं चलाएंगे तो दूसरा कौन चलाएगा? अगर कहीं बाहर से लोग घूमने आते हैं तो क्या देखते हैं? हमारी कल्चर, जैसे मतलब हमारी नाटिया, देव संस्कृति, जो अलौकिक दिव्य शक्तियों के माध्यम से जो देवी देवताओं के कुछ प्रोग्राम होते हैं उनको देखते हैं। ये अपने आप में एक अलग संस्कृति का अलग अनुभव कराती है। आप खुद देखते हैं, जब देव संस्कृति में कोई जाग होती है, देवताओं के मंदिर में कई तिथियां होती है, जैसे कई चुतराड़े होते हैं, कई छपरा होते हैं, ऐसी ऐसी चीज़ें हर कल्चर में, हर गांव में की जाती है। ज़्यादातर जो देवी देवताओं का जो कल्चर देखने को आपको मिलेगा वो आपको मंडी और कुल्लू के इलाके में ज़्यादा मिलेगा। यहाँ पे देवी देवताओं का जो जो रथ के माध्यम से देवी देवताओं की जो प्रतिमाएं बनी हैं और रथों में वो शक्तियाँ विराजमान हैं, और वो शक्तियाँ एक देवताओं के द्वारा चुने हुए इंसानों में आती है, जो कि गांव के लोगों को आने वाली परिस्थितियों के बारे में अवगत कराती है, और जो गलतियां हम ना करें और आने वाले समय में ना करें और कर रहे हैं उनको करने से रोकती है। मेरा जो मेन मकसद है, आज के समय में बारिश का जो मुद्दा है वो सबसे ज़्यादा जो चल रहा है। जब से मैं आया हूँ मैंने हर जगह देखा, आप चाहे बल वैली को ले लो, आप चाहे चौहर वैली को ले लो, आप चाहे बदार वैली को ले लो, आप चाहे सराज वैली को ले लो, आप उत्तरशाल वैली को ले लो, आप शनौर वैली को ले लो, या आप कुल्लू वैली में चले जाओ, कि आजकल जो देवी देवताओं के पास जो मुद्दा उठाया जा रहा है गांव के लोगों का, मेरे भाइयों, एक ऐसा जो हमारा जो पुराना जो कल्चर है, देवताओं के पास अगर कोई गांव में विपदा आ जाती है तो देवताओं के पास हारके रखे जाते हैं। हारके का जो मेन मतलब, गांव के लोग इकट्ठा हो जाते हैं। हारके को मैं आपको अगर स्पष्ट भाषा में कहा जाता है तो ये देवी देवताओं की एक मीटिंग होती है, जिसको कि लोगों के द्वारा पूरा किया जाता है। वहाँ पे लोगों की बातचीत होता है, देवी देवताओं को पूछा जाता है। वाद्य यंत्रों की सहायता से, वाद्य यंत्रों की ऐसी ध्वनियाँ जो बनाई गई है, जो हमारे संस्कृति में पहले से प्रचलित है, उनसे दैवीय शक्तियों को बुलाया जाता है। जो गुर होते हैं, जो एक देवी देवताओं के द्वारा चुना हुआ एक इंसान होता है, जिसके अंदर दैवीय शक्ति आती है, जो हमें बताती है कि क्या कारण है। तो मैं आपको वही कारण शेयर करना चाहता हूँ कि क्या कारण है। मैं इस कारण को अगली वीडियो में आपको पक्का बताऊंगा, पर जो कारण है वो हमारी अपनी गलती है। हर जगह देवी देवताओं के पास मीटिंग हुई, हार के हुई, जितनी भी वैल्यू के नाम लिए, वहाँ पर एक ही जो गलती है वही निकल के आ रही है। फिर भी देवी देवताओं का क्रोध बहुत ही उग्र है। हर देवी देवताओं का एक ही कथन है, जहाँ पे जा रहे हैं। अभी मैं देव कढ़ौनी नारायण जी का हारका था, जब हम उस हारके में थे, तो कढ़ौनी नारायण जी हमारे उत्तरसाल में जो है वो सबसे ज़्यादा जो मेन बारिश का देवता है, जिसको कि अपनी लोकल भाषा में हम कहते हैं विजय बादला रापवारी, मतलब विजय बादल का राजा है वो। मतलब अगर ये चीज़ें हमने खुद भी देखी हैं और इस शक्ति को हमने खुद भी अनुभव किया कि धूप भी लगी होती थी फिर भी एक मूसलाधार बारिश होती थी। तो जो देवता ने हारका हो, जो देवता के पास मीटिंग हुई कढ़ौनी नारायण जी की बात, तो कढ़ौनी नारायण जी ने कहा कि जो गाय हमारी गौ माता है, आपने और हम लोगों ने उनको जंगलों में छोड़ा है। हाँ, कुछ लोग इतनी बड़ी गलती कर रहे हैं, मैं चाहता हूँ कि हम ये गलती ना करें। आज देवी देवता भी इस प्रश्न को उठा रहे हैं कि आप लोगों ने ये गलती की है,
तो अगर आप बर्फ चाहते हैं जहाँ पे बर्फ गिरती है, तो उन गाय जो हमने अपने पालतू पशु छोड़े उनको नीचे लाए तो हम बारिश करेंगे। बहुत ही उग्र जब देवता के गुरु ने ये बातें कही, तो देवता के जब उस टाइम देवता अपनी दैव्य शक्ति के प्रचंड रूप में, तो देवता ने कौनी नारायण ने एक हमारे लोकल भाषा में बात कही। कौनी नारायण जी ने कहा जो खुद नारायण रूप है, जो सबसे बड़े देवता हैं, 3 गढ़ के देवता हैं, जो हमारे बुजुर्ग भी कहते हैं कि ये कौनी नारायण जी मेन जो देवता है ये बारिश के देवता हैं। तो आप देखेंगे कि हमारी जो इनकी हार होती है, जो इनके इलाके जहाँ पे ये अपना सूत्र बांध अपने आशीर्वाद देने के लिए घर घर में जाते हैं, तो इनके नाम पे लोगों ने ज़मीनें भी दान की है, जहाँ जो कि हम इन जब हारी में आते हैं तो एक देवता को देने के लिए कर रखा होता है, जो हम उन्हें सालाना देते हैं देवता के लिए। तो हमारे बुजुर्गों का कथन है कि जो कौनी नारायण हैं ये इतने साक्षात देवता हैं। अगर बारिश, अगर आप बोलेंगे कोई भी महीना हो, कोई भी मौसम हो, जब भी बारिश की ज़रूरत होती थी तो ये देवता हमेशा बारिश देते हैं। कौनी नारायण जी, ये इनका जो कौनी नारायण बथेरी के आगे 10-15 किलोमीटर इनका जो मंदिर है वहाँ पे ये विराजमान होते हैं, रथ में विराजमान है। तो हमारे बुजुर्गों की एक कहावत ही थी, जो कौनी नारायण है ये इनकी कहावतें आप खुद में इस माध्यम से, इस जो पहाड़ी जो लोकाचार की एक जो डायलॉग है इसके माध्यम से मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो कि पहले से बुजुर्गों ने बनाई की। जो कौनी नारायण जी है, कहा जाता था कि ये विजय बादरा पौरी, ये जो देवता है ये खसू पिपले मेले करने वाला, इंद्रा समुद्रा कट करने वाला, ये धैड़ी न्यारा राती प्राशा करने वाला देवता है। मतलब मेरे कहने का मतलब, आप शायद इस जो कई मेरे भाई देख रहे होंगे, आप इस शायद डायलॉग को समझ नहीं पाए। मेन मतलब विजय बादला परी, मतलब इसका जो हिंदी में मतलब निकलता है, मेरे कहने का जो मतलब है कि ये दिन में भी बारिश करेगा चाहे धूप लगी होगी। इतनी शक्ति जो कौनी नारायण जी के पास है। बोले खरसू पिपले मेले करने वाला, इंद्रा समुद्रा कट करने वाला, ये इतनी बारिश दे सकता है देवता की। जब पहाड़ में इतनी बारिश होगी कि खरसू, जो हमारे पहाड़ी जो इलाके में खरसू एक पेड़ पाया जाता है, बहुत बड़े बड़े पेड़ है, वहाँ से इतनी बारिश खरसू टूट के आएंगे। इंद्रा समुद्रा कट करने वाला, खरसू पिपले मेले करने वाला देवता, जो मैंने कहा खरसू पिपले मतलब बल में पीपल सबसे ज्यादा है, तो वहाँ पे इतना पानी होगा कि पीपल और खरसू का मेल मिलाप वहाँ पे। इतनी बारिश देने की जो इस देवता के पास शक्ति है, जो आज हम भूल चुके हैं, फिर भी देवता के पास हमने ये अर्ज रखी है, पुकार की, हे मालिक आज की दिन हमें फसल उगानी है, हमें जो तेरे को कर दे रहे हैं, तेरे ही नाम पे जमीनें की है, फिर भी तू बारिश क्यों नहीं कर रहा है। तो देवता ने कहा भाई कि मुझ पे तो कोई रोक नहीं है, तो जो तुम्हारी इंसानों की जो गलतियां हैं उसकी वजह से मैंने खुद इस चीज़ को एक्सेप्ट किया है, मैं बारिश नहीं दूंगा, जा। फिर भी मैं इतना तुमसे नाराज़ हूँ कि देवता ने अपनी भाषा में चलती है जो भी देवता कहते हैं। तो देवता ने एक बहुत ही जो एक बात कही, तो जिसका मुझे डर है कि आने वाले जो पिछले साल हमने जो बीतताएं देखी है, कहीं दोबारा वो इस साल ना देखने को मिले। तो कौनी नारायण ने किया कि मैं 6 महीने रूदा था, 6 महीने सूरदा करने वाला हूँ, ऐसा कौनी नारायण जी ने तथ्य कहे। जब वो दैव्य शक्तियों के द्वारा, दैव्य वाद्य यंत्रों के द्वारा जो दैव्य शक्ति गुर के अंदर था, ये बातें उस टाइम कही गई देवता के द्वारा। तो मुझे फिर भी डर है, हमें इन गलतियों को नहीं करना चाहिए। मैं इस वीडियो के माध्यम से सबसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि हमें ये चीज़ें ना करनी चाहिए। जहाँ भी अगर गौ माताएं रोडों पे, जंगलों पे जहाँ भी छोड़ी है, तो इतने हम तो कल्चर में हैं, दूध घी का तो काम देवताओं के पास पड़ता है, हर बार पड़ता है। तो हम एक गाय को अगर घर में रखें तो कुछ हद तक जो देवताओं के लिए ये जो विपदा बन रही है, तो इस चीज़ को दूर किया जाता है। अगली जो नेक्स्ट वीडियो वो मैं आपको अच्छी तरह से बताऊंगा और स्पष्ट कराऊंगा हर चीज़ों के बारे में कि क्या देव कल्चर में किस भांति देव खुश रहते हैं, किस भांति देव हमारे संस्कृति के कानूनों के साथ चले हैं, और हम उन कानूनों को मानेंगे तो देवी देवता भी खुश रहेंगे। धन्यवाद। यही मेरे वीडियो बनाने का आज मतलब था, मेरा पर्पस था। और आप स्वस्थ रहें, खुश रहें, यही मेरी भगवान से दुआ है। धन्यवाद।